हेलो गाइस, वेलकम टू बैक हर्षू एंड काजल ब्लॉग। कैसे हैं आप सब? बिल्कुल सही होंगे आप सब गाइस। ये हर्षिता बाहर बैठी है और ये बीमार हो गई है। इसको वॉमिट उल्टियाँ सब कुछ, वो सॉरी, वॉमिट उल्टी तो एक ही होती है, सॉरी गाइस। क्या बोलते हैं उसे? वॉमिट एंड लूज मोशन होती है। नहीं, यही यही जाएगा हंसते हुए। वाओ गाइस, देखो चिड़िया भी एंजॉय कर रही है। कितने घने बादल आए हैं, ये देखो गाइस, कितने घने बादल आए हैं, काले काले। वाओ, शुक्र गाइस ऐसा मौसम हो गया। वाओ, कितना तूफान आ रहा है।